Okay जी, सो टुडे द टॉपिक फॉर डिस्कशन इज ग्लाइकोलिसिस एंड ग्लाइकोलिसिस इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ रिस्पायरेशन व्हिच इज कॉमन इन बोथ एरोबिक एंड एनएरोबिक रिस्पायरेशन. एज यू नो दैट ग्लाइकोलिसिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टेप इन रिस्पायरेशन बिकॉज द ग्लूकोज मॉलिक्यूल विल बी ब्रोकन डाउन इन टू टू पायरोबिक एसिड. इट मीन्स अ सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल will be broken down into 2-3 carbon molecule. And this word glycolysis is actually a Greek word, and as I write it in two different colors, so you can learn it easily, that glyco mean carbohydrate. In case of biochemistry, we have studies that the word glyco mean carbohydrate. In this case, the word glyco mean glucose, and lysis is another word which mean splitting or breakdown. So let me start the process, how this process occur in cytosol. Acha, start karne se pehle ek aur cheez, ye jo glucose molecule hum yahan pe use karenge in the process of glycolysis, ye glucose kaun se form mein hoga? So there are two shapes of glucose molecule. One is a straight shape and second one is branch structure. So question is that ke cytosol mein yani glycolysis mein jo glucose use ho raha hai wo kaun se form mein ho, straight chain or ring form? Good, ring form mein isliye hoga because you have studied in biochemistry that glucose are most of the monosaccharide. When they are put into the water, they form a ring shape. And cytosol contain round about 90% of water. तो glucose जब cytosol में जाएगा तो इससे हमारे पास क्या बन जाएगा, एक ring form. So let me draw the ring form of this glucose molecule. Let's suppose this is the oxygen bonded with a carbon number 1. And this glucose molecule contains 6 carbon. So in this case, यहाँ पे अगर आप इस number of carbons देख लें, so this is carbon number 1, 2, 3, 4, 5, and this one is a carbon number 6. Now each carbon contain hydrogen hydroxyl groups, and ये जो carbon number 6 है हमारे पास, दिस कंटेन अ हाइड्रोक्सिल ग्रुप हेयर एंड टू हाइड्रोजन हेयर. सो दिस इज अ टिपिकल ग्लूकोज स्ट्रक्चर विच इज इन रिंग फॉर्म. सो द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग हेयर दैट हाउ द प्रोसेस ऑफ ग्लाइकोलिसिस विल स्टार्ट, एंड दिस ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस विल कंप्लीट इन टू डिफरेंट स्टेप्स. स्टेप वन इज कॉल्ड preparatory phase, preparatory phase, and step 2 is called oxidative phase. अच्छा, यहाँ पे इस preparatory phase को हम एक और नाम देते हैं, investment phase, investment, because इसमें ये जो business शुरू हुआ है यहाँ पे, इसमें हमने क्या करना है, सबसे पहले invest करना है. क्या चीज़ invest करेंगे? 2 ATPs will be invested here. और oxidative phase में वही 2 ATPs भी मिलेंगे, और उसके साथ एक हमारे पास 2 ATPs और भी मिलेंगे साथ में. यानी जब हम 2 ATP invest करेंगे first phase में, तो second phase में हमारे पास 4 ATPs बनेंगे. So first of all we are going to talk about preparatory phase. ये phase start कैसे होगा? When this glucose molecule is treated with ATP, जब ATP यहाँ enter होगा and will leave as ADP, so this molecule will be converted into glucose 6-phosphate. Now the most important thing, गौर से देखिए इधर, this 6 means position of phosphate, not number of carbon, not number of phosphate. ठीक है, carbon
नंबर शो कर रहा है, नंबर ऑफ फॉस्फेट शो नहीं कर रहा, ठीक है, पोजीशन ऑफ फॉस्फेट इन अ रिंग। तो कार्बन नंबर 6 पे क्या अटैच है, फॉस्फेट अटैच है। ये रिएक्शन असल में होगा कैसे, सो लुक एट द रिएक्शन स्टेप 1 में यहाँ पे एक एंजाइम यूज होगा, दैट एंजाइम इज कॉल्ड अ हेक्सोकाइनेज। द हेक्सो मीन्स 6 कार्बन एंड ग्लूकोज कंटेन 6 कार्बन। So the reaction will occur just like this, a glucose molecule glucose के साथ ATP add होगा, इससे हमारे पास बन जाएगा glucose 6 phosphate and plus ADP, because ये phosphate जो है ये combine हो जाएगा glucose के साथ, तो ट्राईफॉस्फेट से बच जाएगा क्या चीज, डाईफॉस्फेट प्लस हाइड्रोजन इससे रिलीज होगा। कैसे, लेट सपोज ये एटीपी है यहाँ पे, इस एटीपी का फॉस्फेट जो है, ये फॉस्फेट ये यहाँ पे आके इंटर होगा और ये जो हाइड्रोजन है यहाँ से ये हाइड्रोजन बाहर निकल आएगा। सो इस हाइड्रोजन की बजाय अब हमारे पास यहाँ पे फॉस्फेट जो है वो आ गया है, ठीक है। सो दिस इज कार्बन नंबर 6, दैट्स व्हाई हम इस मॉलिक्यूल को क्या नाम देंगे, ग्लूकोज 6 फॉस्फेट। दिस इज स्टेप नंबर 1। नाउ लुक एट स्टेप नंबर 2, हियर इज अनदर एंजाइम यूज, और उस एंजाइम को कहा जाता है फॉस्फो ग्लूको आइसोमरेज, फॉस्फो ग्लूको आइसोमरेज, स्टेप नंबर 2। इन द प्रेजेंस ऑफ फॉस्फो ग्लूको आइसोमरेज, दिस ग्लूकोज 6 फॉस्फेट, ग्लूकोज 6 फॉस्फेट विल बी कन्वर्टेड इनटू फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट। Now what is the difference between glucose 6 phosphate and fructose 6 phosphate? गौर से देखिए इधर, ये जो molecule glucose है ये convert हो जाएगा fructose में। कैसे convert होगा, look at here, ये जो oxygen attach है carbon number 1 पे, अब ये structure ऐसे बन जाएगा, oxygen के साथ जो carbon attach है this will be carbon number 2 now। ये हमारे पास स्ट्रक्चर क्या होगा, कार्बन नंबर 2 और कार्बन नंबर 1 यहां बाहर निकल आया है, ठीक है, कार्बन नंबर 3, 4, 5 एंड द सेम कार्बन नंबर 6 इज देयर। लुक एट हियर, यहां पे ऑक्सीजन कार्बन नंबर 1 पे था, क्लियर, यानी कार्बोनाइल कार्बन इज कार्बन नंबर 1, दैट्स व्हाई दिस इज ग्लूकोज में हमारे पास एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप, और यहां पे कार्बोनाइल कार्बन इज कार्बन नंबर 2, इट मींस दैट फ्रक्टोज इज गुड कीटोनिक फंक्शनल ग्रुप, इसमें कीटोन है। सो ग्लूकोज 6 फॉस्फेट विल बी कन्वर्टेड इनटू इट्स आइसोमर कॉल्ड फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट। क्लियर, इफ एनी क्वेश्चन सो यू कैन आस्क, गुड, फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट, ये फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट के साथ यहां पे एक और इन्वेस्टमेंट होगी, किस चीज की इन्वेस्टमेंट, अगेन अनदर एटीपी विल इंटर इनटू द रिएक्शन एंड विल लीव एज एडीपी। अब ये फॉस्फेट, क्वेश्चन ये है कहां अटैच होगा, गौर से देखिए इधर, ये एक और एटीपी है, इस एटीपी का जो फॉस्फेट है ये फॉस्फेट आके अटैच होगा कार्बन नंबर 1 पे, फॉस्फेट अटैच होगा कार्बन नंबर 1 पे, और यहां पे हमारे पास ये मॉलिक्यूल बन जाएगा फ्रक्टोज, नाउ दिस मॉलिक्यूल इज फ्रक्टोज 1,6 बेस फॉस्फेट। पहले एक फॉस्फेट था कार्बन नंबर 6 पे, नाउ दिस शो कार्बन फ्रक्टोज 1,6, 1,6 मीन that one phosphate is attached on carbon number 1 and another phosphate is attached on carbon number 6, clear। इस molecule में अब हमारे पास दो phosphate हैं,
एक कार्बन नंबर 1 और एक कार्बन नंबर 6 पे। इस रिएक्शन के लिए जो एंजाइम हमें रिक्वायर्ड है दैट एंजाइम इज कॉल्ड फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज बिकॉज फॉस्फेट इज ऑलरेडी देयर। दिस एंजाइम इज कॉल्ड फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज इज एक्चुअली फॉर एडिशन ऑफ एटीपी। जब हमारे पास एटीपी जो है वो रिएक्शन में एड होता है तो लास्ट स्टेप ऑफ दिस रिएक्शन प्रिपेरेटरी फेज विच इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट। सो दिस फ्रक्टोज 1,6 बाइफॉस्फेट और बिसफॉस्फेट दिस विल बी डिवाइडेड इनटू टू डिफरेंट मॉलिक्यूल्स। वन ऑफ देम विल बी एल्डिहाइड एंड अनदर वन विल बी कीटोन। दिस वन इज कॉल्ड डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट एंड दिस वन इज कॉल्ड ग्लाइसरल डिहाइड 3-फॉस्फेट। रिमेंबर ब्रेकडाउन कहाँ पे होगी? ये एक हमारे पास कार्बन 1, 2, 3 एंड दिस इज कार्बन 1, 2, 3 यानी 6 कार्बन है। गौर से देखिए इधर, अगर मैं इस बॉन्ड को यहाँ पे तोड़ दूँ तो क्या होगा? कार्बन नंबर 1, 2, 3 जब ये कार्बन नंबर 2 के साथ मेरे पास ऑक्सीजन अटैच है यानी कार्बन नंबर 2 इज कार्बोनाइल कार्बन तो इससे बन जाएगा डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट। द स्ट्रक्चर विल बी जस्ट लाइक दिस, कार्बन 1, कार्बन 2, कार्बन 3। ये कार्बन 2 जो है ये असल में क्या होगा, ये हमारे पास इसके ऊपर ऑक्सीजन और कार्बन 1 जो है इसके साथ कौन सी चीज अटैच है? फॉस्फेट। गौर से देखिए इधर, इंपॉर्टेंट स्टेप। अब ये जो 3 कार्बन रह गए हैं, ये 3 कार्बन, इसमें मेरे पास कार्बन नंबर 3 पे क्या लगा हुआ है? फॉस्फेट। दैट्स वाई दिस इज ग्लाइसरल डिहाइड 3-फॉस्फेट। 3 कार्बन मॉलिक्यूल ग्लाइसरल डिहाइड। 3 डजंट मीन नंबर ऑफ फॉस्फेट, 3 मीन पोजीशन ऑफ फॉस्फेट इन दिस मॉलिक्यूल। सो 3 नंबर कार्बन पे क्या लगा हुआ है? फॉस्फेट। और यहां पे कार्बन नंबर 1 पे क्या है? फॉस्फेट है। डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट एंड ग्लाइसरल डिहाइड 3-फॉस्फेट। दिस इज द एंड ऑफ प्रिपेरेटरी फेज बट इंपॉर्टेंट स्टेप टेक्स प्लेस हियर बिकॉज द प्रोसेस विल प्रोसीड इन ऑक्सीडेटिव फेज फ्रॉम G3P। दैट्स व्हाई आइसोमरेज एंजाइम इज रिस्पॉन्सिबल टू कन्वर्ट दिस डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट इनटू G3P। आइसोमरेज एंजाइम यहां यूज होगा और डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट कन्वर्ट हो जाएगा किस चीज में? G3P में। एंड द स्टेप्स विल प्रोसीड फ्रॉम G3P एंड देन ईच स्टेप विल प्रोसीड twice बिकॉज देर आर 2 मॉलिक्यूल ऑफ G3P नाउ। एक मॉलिक्यूल यही है, एक बन गया है किस चीज से? डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट से। अच्छा, यहां जो इस ब्रेकडाउन के लिए एंजाइम यूज होगा दैट एंजाइम इज कॉल्ड एल्डोलेज एंजाइम, उसको एल्डोलेज कहा जाता है। इट मींस ईच स्टेप इन ग्लाइकोलिसिस दैट रिक्वायर्ड अ स्पेसिफिक एंजाइम। सो नेक्स्ट स्टेप इज ऑक्सीडेटिव फेज एंड ऑक्सीडेटिव फेज में ये 2 G3P जो है इससे बनाएंगे 2 पाइरोविक एसिड और उसमें हमारे पास 4 ATPs जो है वो बनेंगे। क्लियर?